कलयुग का बदलाव। कहते हैं समय बदलता है, लेकिन कभी-कभी समय इतना बदल जाता है कि इंसान भी अपनी असलियत भूल जाता है। ये कहानी है एक छोटे से गांव नवप्रभा की, जहां कभी प्यार, संस्कार और सच्चाई का उजाला चमकता था। लेकिन धीरे-धीरे कलयुग की आंधियां उस उजाले को निगलने लगी। वो पुराना गांव, जहां दिल बसते थे। कुछ साल पहले तक नवप्रभा गांव में हर घर का दरवाजा खुला रहता था। कोई किसी के घर बिना बताए चला जाए तो भी हंसी मिलती थी, नाराजगी नहीं। त्योहार पर पूरा गांव एक साथ बैठता, कढ़ाई में खीर उबलती, बच्चों की किलकारियां गूंजती। उस गांव में मोह, ईर्ष्या, लालच जैसे शब्दों का कोई अस्तित्व ही नहीं था। पर समय रुका कहाँ है। जब पैसों का मोह बढ़ा, धीरे धीरे गांव के लोग शहर जाकर कमाने लगे। किसी को कार मिली, किसी को बड़ा घर, और जो पीछे रह गए वे खुद को छोटा समझने लगे। जो कभी भाऊ कहकर पुकारते थे, अब एक दूसरे को देखते ही जलन से मुंह फेर लेते। वही गांव जहां पहले लोग साथ बैठकर खाना खाते थे, अब वहां लोग एक दूसरे की थाली पर शक की नजरें डालने लगे। कलयुग की पहली लहर इसी जलन से शुरू हुई। मोबाइल ने दिलों की दूरी बढ़ाई। पहले लोग शाम को चौपाल पर मिलते थे। बच्चे बड़े बुजुर्गों के पैरों में बैठकर कहानियां सुनते थे। अब हर हाथ में मोबाइल, हर आंख स्क्रीन पर, हर दिल दिल से दूर। माँ खाना बनाकर पुकारती रहती कि बेटा खाना ठंडा हो रहा है, पर बेटा गेम में खोया रहता। ममता हार रही थी और मशीनें जीत रही थीं। रिश्तों की कीमत लगने लगी। कलयुग की सबसे बड़ी मार तब पड़ी जब रिश्तों में सौदेबाजी घुस आई। छोटा भाई कहता, भैया जमीन में मेरा हिस्सा ज्यादा चाहिए। बहन की शादी में लोग कहते, कितना दहेज दिया। बुजुर्ग माँ बाप सोचते, क्या हम भी बुढ़ापे में बोझ कहलाएंगे। गांव बदल नहीं रहा था, गांव टूट रहा था। बारिश की वो रात जब सच का आईना टूटा। एक दिन गांव में तेज बारिश हुई। पूरा गांव अंधेरे में डूबा था। उसी रात गांव के बुजुर्ग रामूलाल काका की तबीयत अचानक बिगड़ गई। वे अकेले रहते थे, क्योंकि उनके दोनों बेटे शहर बस चुके थे। उन्होंने पड़ोसियों के दरवाजे खटखटाए। पहले घर पर जवाब मिला, भाई साहब अभी बारिश में कौन जाएगा, सुबह देखते हैं। दूसरे घर पर कहा गया, हमें भी बच्चों को संभालना है, आप ही संभाल लीजिए। तीसरे घर पर कोई दरवाजा ही नहीं खोल रहा था। कभी जिस गांव में एक की पीड़ा सबकी पीड़ा मानी जाती थी, आज वहां हर कोई अपनी अपनी